अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उस्मान खान और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं इन्फिनिक्स हॉट 12 मोबाइल फ़ोन के बारे में बात करूंगा, जो कि एक मिड रेंज प्राइस स्मार्टफोन है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं मोबाइल के प्राइस, स्पेक्स और फीचर्स की बात करूंगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले इसके ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो इसके अंदर सबसे जदीद और लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद है, यानी कि एंड्रॉयड 12 ऑपरेटिंग सिस्टम इसके अंदर मौजूद है। जो इसका अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है वो है XOS 7.6, इसका अपना ऑपरेटिंग सिस्टम मौजूद है। तो दोस्तों, इसके वेट की बात करें तो ये 194 ग्राम इसका वेट है। तो जो सिम्स की ऑप्शन है इसके अंदर डुअल सिम, डुअल स्टैंड बाय नैनो सिम इसके अंदर फीचर्स हैं। तो दोस्तों, इसकी फ्रीक्वेंसी नेटवर्क की बात करूं तो ये 4G LTE मोबाइल है, यानी कि ये 5G नहीं है। तो इसका जो CPU है वो ऑक्टा कोर 2.0 गीगाहर्ट्ज़ कोर्टेक्स और 1.8 गीगाहर्ट्ज़ कोर्टेक्स इसके अंदर CPU मौजूद है। जो इसका चिपसेट है वो मीडियाटेक हीलियो G85 इसका यानी कि चिपसेट है। इसके जो GPU है यानी कि ग्राफिक्स, वो इसके अंदर आर्म माली G52 इसके अंदर ग्राफिक्स मौजूद हैं। तो इसके जो डिस्प्ले फीचर्स हैं वो इसके अंदर जो डिस्प्ले है वो IPS LCD कैपेसिटी टच स्क्रीन 16 मिलियन कलर के साथ इसके अंदर यानी कि टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है। तो इसका जो स्क्रीन साइज़ है वो 6.82 इंचज़ इसका स्क्रीन साइज़ है। तो जो इसकी जो स्क्रीन की प्रोटेक्शन है वो कॉर्निंग ग्लीरा ग्लास इसके अंदर स्क्रीन प्रोटेक्शन दी गई है। तो दोस्तों, इसकी अब मेन चीज़ की तरफ आते हैं, इसकी मेमोरी। तो इसके अंदर जो एक ही वेरिएंट इस वक्त पाकिस्तान में अवेलेबल है मेमोरी में, वो है जी 128 GB इसके अंदर बिल्ट इन मेमोरी और 6 GB रैम है। तो इसके अंदर आप माइक्रो SD कार्ड अप टू 512 GB तक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि ये एक स्मार्टफोन के साथ साथ एक गेमिंग फ़ोन भी है। तो जो लोग भी गेम्स भी शौक़ से खेलते हैं लाइक PUBG या दूसरी गेम्स, तो वो भी आसानी से इसके अंदर आप खेल सकेंगे। तो इसका मेन चीज़ कैमरा की तरफ आते हैं। तो इसके अंदर ट्रिपल कैमरा मौजूद है, यानी कि तीनों कैमरों की रेजोल्यूशन मिला के 13 मेगापिक्सल इसके अंदर कैमरा मौजूद है। तो जो इसके अंदर सेल्फ़ी कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल इसका सेल्फ़ी कैमरा मौजूद है। तो इसके अंदर जो कैमरा फ़ीचर्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा दिए गए हैं, यानी कि अच्छे कैमरा फ़ीचर्स दिए गए हैं। उसमें ऑटो फोकस है, तो डिजिटल जूम है और फेस डिटेक्शन है, जियो टैगिंग है, पैनारोमा इसके अंदर यानी कि कैमरा फ़ीचर्स मौजूद है। तो इसकी जो कनेक्टिविटी है वो जी वाईफाई है, ब्लूटूथ 5.0 है, तो रेडियो FM रेडियो भी इसके अंदर मौजूद है, तो USB कनेक्टिविटी भी है। तो जो डाटा में है वो जैसा कि पहले मैंने आपको बताया कि ये मोबाइल 4G LTE इसका डाटा है। तो इसके सेंसर फीचर्स की बात करें तो जो फिंगरप्रिंट जो इसका सेंसर फीचर है वो साइड माउंटेड है, यानी कि साइड पर दिया गया है। तो उसके अलावा गायरो है, कंपास इसके अंदर सेंसर फीचर्स मौजूद है। और जो ऑडियो फीचर्स हैं उसके अंदर 3.5 mm ऑडियो जैक और स्पीकर फ़ोन इसके अंदर दिया गया है, जो कि तकरीबन हर मोबाइल में ही होते हैं। तो इसके अंदर मैसेजिंग में SMS है, ईमेल है, पुश ईमेल है, IM इसके अंदर मैसेजिंग फ़ीचर्स मौजूद हैं। तो गेम्स इसके अंदर बिल्ट इन भी गेम्स मौजूद हैं और डाउनलोड भी आप कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी की। तो इसके अंदर जो एक्स्ट्रा फ़ीचर है, यानी कि इस फ़ोन का मटेरियल जो है वो ग्लास फ्रंट है और प्लास्टिक बैक है, प्लास्टिक फ्रेम, यानी कि इसका जो फ्रेम है वो भी प्लास्टिक है और जो बैक है वो भी प्लास्टिक की है। तो इसके अंदर एक और भी फ़ीचर है, यानी कि सेंसर फीचर, वो एक्टिव नॉइज़ कैंसलेशन, यानी कि ये शोर को कंट्रोल करता है जब आप मतलब के फ़ोन सुन रहे हो। तो दोस्तों, इसकी बैटरी की हम बात करें तो इसके अंदर 5000 mAh की बैटरी मौजूद है। तो दोस्तों, इसके अंदर भी जो है ना मोबाइल, इसके अंदर जो जिस प्राइस में ये मोबाइल दिया गया उसके अंदर भी यानी कि फ़ास्ट चार्जिंग फ़ीचर नहीं दिया गया। तो इसके अंदर जो फ़ास्ट चार्जिंग फ़ीचर है वो 18 वोल्ट का है, यानी कि फ़ास्ट चार्जिंग ना होने के बराबर है। तो यानी कि ये भी आपका तकरीबन 1 घंटे में आपका पूरा मोबाइल चार्ज करेगा।
तो दोस्तों अब इसके प्राइस की तरफ आते हैं। तो इस वक्त इसकी प्राइस जो है पाकिस्तान में वो 45,000 रुपये में अवेलेबल है। यानी कि 45,000 रुपये में आपको एक गेमिंग फ़ोन भी मिल जाता है और एक कैमरा फ़ोन भी मिल जाता है। तो यानी कि काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर फ़ीचर्स मौजूद हैं, जैसा कि आपने पहले वीडियो में देखा है। तो दोस्तों ये था आज का रिव्यू। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अब मैं मिलूँगा आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।